సీఎం 66వ వార్షిక దినోత్సవం ఘనంగా జరిగాయి. ఈ సందర్భంగా హైదరాబాద్ లోని యాకత్పురా నుంచి భారీ బైక్ ర్యాలీ నిర్వహించారు. राजा
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجلس اتحاد المسلمين کے شریک معتمد جنرل سیکرٹری وہ سابقہ رکن اسمبلی جناب احمد پاشا قادری صاحب شہنشین پر تشریف فرما مجلس اتحاد المسلمین کے تمام اراکین اسمبلی وہ اراکین قانون ساز کونسل مجلس اتحاد المسلمین کے غیور صدر معتمدین اراکین مجلس اتحاد المسلمین وہ اراکین بلدیہ معزز بزرگان قوم اور ملت ہماری عزت دار ماں اور بہنوں میں آپ تمام کو مجلس اتحاد المسلمین کی 66 یوم تاسیس پر اپنی جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کے تمام اراکین کی جانب سے آپ تمام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ وتعالی اپنے فضل اور کرم سے مجلس اتحاد المسلمین کو صبح قیامت تک آباد اور شاداب رکھے گا مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ وتعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل میں اس جماعت کی طاقت کو نہ صرف تلنگانہ بہار یا مہاراشٹرا بلکہ انشاءاللہ تعالی ہندوستان کی سب سے بڑی ریاست اتر پردیش اور دیگر ریاستوں میں بھی انشاءاللہ تعالی اللہ مجلس اتحاد المسلمین کو اپنی کامیابیوں سے ہمکنار کیا اور بھی مستقبل میں انشاءاللہ تعالی اللہ مجلس اتحاد المسلمین کو کامیابی سے ہمکنار کرے گا ہم 66 یوم تاسیس منا رہے ہیں اور الحمدللہ آج کا دن ہم پہ موقع دیتا ہے کہ ہم اپنے مجلس کے ان مرحوم قائدین کو یاد کریں جنہوں نے 66 سال پہلے فخر ملت علیہ الرحمہ عبدالواحد اویسی کی قیادت میں مجلس اتحاد المسلمین کی شروعات کی بھائی آپ لوگ نہیں بولیں گے میڈیا کو اپنا کام کرنے دیجئے اپنی آپ سننے آئے ہیں بیٹھی آرام سے 66 سال پہلے عبدالواحد اویسی علیہ الرحمہ نے اور مجلس اتحاد المسلمین کے تمام مرحوم قائدین نے مجلس اتحاد المسلمین کے سیاسی سفر کا آغاز کیا فخر ملت عبدالواحد اویسی علیہ الرحمہ نے مجلس اتحاد المسلمین کا نام مجلس کل ہند مجلس اتحاد المسلمین رکھا عبدالواحد اویسی نے مجلس اتحاد المسلمین کے دستور کو بنایا اور دستور کو ہندوستان کی آئین ہندوستان کے سمویدھان کے تابع کیا اور مجلس اتحاد المسلمین نے اس بات کا اعلان کیا کہ ہم بھارت کی سیاست میں حصہ لیں گے اور ہمارا مقصد یہ ہے کہ بھارت کے آئین اور سمویدھان میں جو رائٹ ٹو ایکوالیٹی کا ذکر کیا گیا ہے جو فریڈم آف ریلیجن کا ذکر کیا گیا ہے جو بھارت کی آئین میں اقلیتوں کے لیے
जो उनकी बात की गई है आईन की दफा 29 और 30 के तहत, जो भारत की प्रियम्बल में लिबर्टी, इक्वालिटी, जस्टिस और फ्रेटर्निटी की बात की गई है, आजादी, भाईचारगी, इंसाफ की बात की गई है, हम उसको हासिल करेंगे। इसी जगह से अब्दुल वाहिद ओवैसी अलैहि रहमान ने, जो जामे निजामिया के एक आलिम दीन भी थे और अपने वक्त के मायानाज वकील भी थे, जिन्होंने दारुस्सलाम को हासिल करने के लिए एक साल दो साल नहीं बल्कि कई साल कानूनी जंग लड़ी और दारुस्सलाम को उन्होंने हासिल किया, तो अब्दुल वाहिद ओवैसी ने दारुस्सलाम को हासिल करने के बाद ना सिर्फ मुकदमे में कामयाबी हासिल की बल्कि यहां पर हुकूमत का कब्जा था, उनके उस कब्जे के खिलाफ अब्दुल वाहिद ओवैसी ने किराया हासिल किया और किराया हासिल करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की आज 66वीं सालगिरह के मौके पर आप और हम सब यहाँ पर जमा हुए हैं। एक इतना लंबा तवील सफर मजलिस ने जो तय किया वो हमारे बुजुर्ग इस चीज के गवाह हैं कि इस हालात से मजलिस ने गुजरते हुए सफर को गुजारा है। आज मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की मौजूदगी का वजूद हैदराबाद से है। आपके वोट से मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के रुकने असेंबली रुकने पार्लियामान कामयाब होते हैं और आपका वोट हैदराबाद के लिए नहीं बल्कि पूरे हिंदुस्तान के मजलूमों के लिए आवाज बनकर पार्लियामेंट में गूंजता है। मजलिस यहां से निकलकर हिंदुस्तान के कोने कोने में अपनी आवाज पहुंचाने की कोशिश कर रही है। हमने गुज़िश्ता इलेक्शनों में भी देखा किस तरीके का एक माहौल बनाकर एक मजलिस को बदनाम करने की साजिश की गई, हर महाज पर साजिश की गई, मजलिस को फिरका परस कहा गया। मेरे मलकपेट की आवाम और आप तमाम लोग वाकिफ हैं किस तरीके से मलकपेट ने गंगा जमुना तहसीब करते हुए हिंदू मुसलमान सब मिलकर मजलिस के हाथ को मजबूत किया। आज जरूरत इस बात की है कि हमको चाहिए कि हम मजलिस के हाथ मजबूत करें। मैं इस स्टेज से खास तौर पर अपने नौजवानों से कहना चाहूंगा, हमारी नौजवान नस्ल से, नौजवान बहनों से और बच्चों से कहना चाहूंगा कि आपने नहीं देखा कि किस तौर से मजलिस को यहां तक लेकर आया है। हमारे बुजुर्ग वाकिफ हैं, आज जरूरत है कि मजलिस हमारी जमात है, हम इसको और मजबूत करें और मजलिस सदर मजलिस के हाथ मजबूत करें। इंशाल्लाह मैं ये सदर मजलिस को कहना चाहूंगा कि यह हैदराबाद की आवाम आपको हर बार से ज्यादा इस बार कामयाबी मेजोरिटी से दिलाएगी इंशाल्लाह। आप ना सिर्फ हैदराबाद के बल्कि पूरे तमाम हिंदुस्तान के मजलूमों की आवाज बेबाकी से हमारे पार्लियामेंट में उठाते हैं। आपकी जरूरत ना सिर्फ हैदराबाद बल्कि तमाम हिंदुस्तान के मुसलमानों को, दलितों को, पिछड़ों को, सबकी और सबको आपकी जरूरत है। आज यही हैदराबाद के पार्लियामेंटी हल्के से इंशाल्लाह तमाम दलित, हिंदू भाई, मुसलमान सब मिलकर बारह सरसुद्दीन ओवैसी को भारी अक्सर से कामयाब कराएंगे इंशाल्लाह। मैं इस 66 साल में तकरीब के अंदर मैं फिर एक बार हमारी इज्जतदार माओ और बहनों से और मेरे नौजवानों से सबसे कहूंगा कि हमारे पोलिंग परसेंटेज को बढ़ाइए। मजलिस आपकी जमात है, अपनी जमात को मजबूत कीजिए, अपने पोलिंग परसेंटेज को बढ़ाइए। देखिए हिंदुस्तान में कहीं नहीं है जितना कम परसेंटेज हैदराबाद में है। हम सबको निकलकर भारी अक्सरियत से इस पार्लियामानी इलेक्शन के अंदर हिस्सा लेना है और सदर मजलिस को कामयाब करना है। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। अलहाज बैरिस्टर सऊदीन ओवैसी साहब, सदर कुलिन मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन एमपी हैदराबाद, आली जनाब इज्जत उमाम अहमद पाशा खादरी साहब, जनरल सेक्रेटरी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, तमाम एमएलए हजरात, एमएलसी हजरात, साथी कॉरपोरेटर हजरात,
यहाँ पे मौजूद इब्तदाई सुदूर मुतमदीन सरगनम कारगुन मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन मेहरबान मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज आप और हम यहाँ पे मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन की 66 फॉर्मेशन डे के लिए आप हम यहाँ पे जमा हुए हैं और ये लंबा अरसा मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन का कुर्बानियों का रहा है। जो कुर्बानियों की वजह से आज के वक्त के नौजवानों को हौसला है, इन कुर्बानियों की वजह से आज के वक्त के तमाम हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए बेबाक आवाज है, उन कुर्बानियों की वजह से आज हिंदुस्तान में अगर कहीं भी किसी भी कोने पे अगर किसी किस्म का भी जुल्म होता है तो मुसलमानों की एक बेबाक आवाज है, पिछड़े हुए तबकात की एक बेबाक आवाज है। और इन कुर्बानियों का नतीजा है कि शहर हैदराबाद और रियासत तेलंगाना में एक आपकी और मेरी एक सियासी आवाज है जो आपके हुकूक के लिए ऐवान असेंबली में आवाज उठाती है, आपके मसाइलों को ऐवान असेंबली में रखती है, आपके हर मसले पे फिक्रमंद होते हुए हुकूमत को उन मसलों पे झुकाते हुए आपके सहूलत के लिए काम करती है। मैं जब यहाँ पर ठहर कर आपसे मुखातिब हो रहा हूँ तो मुझे मौका मिला हिंदुस्तान के कई रियासतों में जाने का, हिंदुस्तान के कई शहरों को देखने का, हिंदुस्तान में कई ऐसे अजलाओं में जाने का जहाँ पे मुसलमान पिछड़ा हुआ तबका एक बड़ी तादाद में है। आप यकीन जानिए मैं यहाँ तक के कह रहा हूँ आपको जिस तरीके से सियासी आवाज यहाँ पे रियासत तेलंगाना में मौजूद है उनका नहीं, आपको जिस तरीके से आपकी हर परेशानी में आपकी जमात आपके साथ बेबाकी से बैठती है हिंदुस्तान के कई रियासतों में ये सहूलत नहीं। आपके ऊपर अगर कोई भी परेशानी आती है फौरी तौर पर एमएलए हजरात आपके दरमियान में आते हैं, और हिंदुस्तान के कई इलाकों में अगर घर ढहा जाता है घर को आग लगाई जाती है अगर इस्मत रेजी भी करते हैं तो कोई वहां पे पहुंचने वाला नहीं। आज मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन सिर्फ रियासत तेलंगाना और हैदराबाद की आवाज नहीं, ये उम्मीद बन चुकी है तमाम हिंदुस्तान के वो गरीब तबकात की जो ये उम्मीद लगाते हैं कि मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन है तो हमारी आवाज है, ये उम्मीद लगाते हैं कि मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन है तो ऐवान पार्लियामेंट में हमारी आवाज है, ये उम्मीद लगाते हैं अगर हम पर कोई आफत आई तो सदर मजलिस के हुक्म पर उस रियासत के कोई ना कोई मजलिस के जिम्मेदार हम तक पहुंचते हैं। आज आप देखिए गुजरात में अगर खुदा ना खास्ता कुछ होता है वहां पे मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के जिम्मेदार पहुंच कर वहां पे हिम्मत अफजाई करते हैं, बिहार में कुछ होता है मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के जिम्मेदार वहां पर पहुंचकर हिम्मत अफजाई करते हैं। हिंदुस्तान के कोनों कोनों में कहीं का भी हादसा ले लीजिए अगर आप उसको देखेंगे तो कोई ना निहाज सिग्नल जमाते उसकी आवाज नहीं बनती सिवाय बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब जमात आपकी और मेरी ताकत है, मेरे लिए मेरा वजूद है, मेरे लिए मेरी बेबाकी है, मेरे लिए हिम्मत है, मेरे लिए मेरी ताकत है, जो मेरे साथ है तो मैं ठहर सकता हूँ अपने लोगों के लिए, जो मेरे साथ है तो मैं मुकाबला कर सकता हूँ अगर हमारे ऊपर कोई परेशानी आती है, मेरे साथ अगर जमात है तो मैं बेबाक तरीके से बात कर सकता हूँ मजलूमों के लिए। अगर मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन नहीं है तो पूछो जाकर उन लोगों से जिनको इस चीज की जरूरत है। बिहार में मैं जब कहीं इजलाओं में जाता था तो हर मोड़ पे अल्लाह का शुक्र अदा करता था कि अल्लाह ने मुझे और मेरी औलाद को बेहतर जिंदगी से नवाजा। एक एक लाख की आबादी के लिए स्कूल मौजूद नहीं, दो दो लाख की आबादी के लिए अस्पताल मौजूद नहीं, बेरोजगारी हमारा मुस्तकबिल बन गया और मुकद्दर बन गया है। यहाँ पे आपके सामने मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन है, कई लोग हम पर इल्जाम लगाते हैं तोहमतें लगाते हैं, आपके पास अगर आप अतराफ और अपनाफ में सिर्फ देखें ये इमारतों को देखें तो सिर्फ ये सोचें इमारतों में कितने मुलाजिम हैं जो मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन उसकी बुनियाद है। हमें इस स्कूल्स ऑफ एक्सेलेंस है कितने वहां पे मुलाजिमत हमारे लोगों को मिले, कौन किसकी बुनियाद है, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन उसकी बुनियाद है। हमें इसी हॉस्पिटल असरा हॉस्पिटल आपकी खिदमत के लिए मौजूद है, आपकी खिदमत भी करती है और वहां पे रोजगार जो फराहम किया गया और किसने फराहम किया, मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने फराहम किया। हमने लोगों को ठहरा कर चंदा नहीं क्या जमा किया, हमने लोगों को रोजगार देकर मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने उनके घर को ताकत बख्शी, और मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन आपकी और हमारी ताकत और जरूरत है। और मुझे यकीन है
कि इंशाल्लाह आने वाले इंतखाबात में आप और हम मिलकर मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन को और मजबूत करेंगे और ताकतवर करेंगे। सदर मजलिस को एक भारी अक्सरियत से कामयाब करना आपकी और मेरी जिम्मेदारी है और मुझे यकीन है मुझ पर और आप सब पर कि हम सदर मजलिस के इंतखाबात में जी जान लगाएंगे, आगे बढ़ेंगे, दिन रात मेहनत करके मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन के सदर जो हिंदुस्तान की बेबाक आवाज है उसको आलीशान कामयाबी देते हुए हिंदुस्तान के गरीब लोग को एक पैगाम देंगे कि हैदराबाद हिंदुस्तान के लिए, हैदराबाद के लोग हिंदुस्तान के लिए और हैदराबाद से ही बेबाक आवाज उठेगी। ये उम्मीद और तवक्को से आपसे इजाजत लेता हूं। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।